हेलो एवरीवन, माय नेम इज़ आरव और आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि कैसे आप फ्री में साउंड इफ़ेक्ट्स को ईज़िली ले सकते हैं और अपने वीडियो में ये लगा सकते हैं। और आपको डाउनलोड करना आता ही होगा, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको क्रोम पे जाना होगा। अरे क्रोम ही नहीं मिल रहा है यार, शिट रुकिए, इधर नीचे जाने दो। हाँ, ये रहा गाइस सामने, इस पर क्लिक करना है आपको और फिर आपको जाना है, सर्च करना है माय इंस्टेंस। ठीक है गाइस, माय इंस्टेंस आपको सर्च करना है। ठीक है, और जैसे आप लोग का सर्च हो जाएगा तुरंत ही आपको यहाँ पर एरो का साइन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको इधर सामने देखोगे माय इंस्टेंस। अरे गलती से मैं कुछ और टाइप कर दिया, कोई बात नहीं। सामने आपको इसकी स्पेलिंग दिख रही होगी, ये रहा माय इंस्टेंस, इस पर क्लिक कर देना है। फिर आपको जो भी साउंड इफेक्ट्स चाहिए, जैसे एनिमे वाला, योर फोन, ग्रैनी रिप वाला, ये सब, अमंग अस का भी, चिकन्स का भी, वो फा सब मिल जाएगा। स्पंज बॉब का ये रहा, और ग्रैनी का भी है, टेक्सटर मीम, ब्र, और हर एक टाइप का वेन बूम साउंड, ये सब टाइप के आपको साउंड फ्री में मिल जाएंगे। और आप इसे फ्री टू यूज़ ऐप है और आप इसे फ्री में डाउनलोड करने का नहीं है। आप चाहो तो इसे फ्री में यूज़ कर सकते हो। बाय बाय।